दोस्तों ये लड़की पैसा चोरी कर कर भाग रही थी, तभी इसका सारा पैसा गिर जाता है। अब इसके पीछे पुलिस भी पड़ा हुआ था, वो भी वहाँ पर आ जाता है। अब यह लड़की अपना हथकड़ी खोलकर वहीं पे नीचे रख देती है तथा अंदर से एक पुतला लाकर बाहर खड़ा कर देती है। अब पुलिस वहाँ पे आ जाता है तो देखता है कि पैसा गिरा हुआ है। पुलिस अब पैसा उठाने लगता है, तभी यह लड़की घास वाला कपड़ा पहनकर टप में बैठ जाती है। अब आगे उस लड़की के साथ क्या होने वाला है यह जानने से पहले अगर आप भी भोलेनाथ को मानते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। अब पुलिस वाला जैसे ही पुतला को पकड़ता है तो वो गिर जाता है। अब इधर जाता है तब इधर लड़की भाग